इस 3D प्रिंटर से मैंने दुनिया भर का सामान प्रिंट किया है, जैसे राम मंदिर का व्हाइट मॉडल, ये पोर्टेबल लैपटॉप स्टैंड, ये लाल रंग का सांप भी हमने इसी से बनाया है। ये फोन स्टैंड जिसका एंगल आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। शॉर्ट्स देखते टाइम ये छोटी उंगली को फोन का सारा भार उठाना पड़ता है ना, तो ये लेजी फोन होल्डर बस उंगली में पहनो और आराम से फोन चलाओ। हमारा भट्टी पहले एसएसडी ऐसे लटका के घूमता था, पर अब हमने इसका भी होल्डर प्रिंट कर दिया। ये सब कमाल है इस एनीक्यूबिक कोबरा S1 का, जिसके साथ ये फिलामेंट्स कनेक्ट करने हैं और नेट से आपको हर चीज का मॉडल मिल जाएगा। बस उनको इसकी ऐप में डालो और कुछ ही देर में आपका मॉडल तैयार। इसे बनाने में तो आधा घंटा लगा, पर इसके लिए तो प्रिंटर को पूरी रात चला के रखना पड़ा। अब कॉमेंट में बताओ आप इससे क्या बनाओगे, एंड टेकिला को सब्सक्राइब भी कर लो।